हेलो एंड वेलकम गाइस, आप सबका स्वागत है एक और नई वीडियो में। तो दोबारा से आ चुके हैं अपने डियाब्लो व्लॉग्स में। तो गाइस अभी मेरी गाड़ी हो चुकी है स्टार्ट एंड अभी मैं अपना माउंट जो कह रहा था माउंट लाना है, और उसके बाद ये आ चुका है मेरे कैमरे का माउंट। और मैंने अभी ये लगा के फिर तुम्हें थोड़ी सी राइड की वीडियो भी दिखा दूँगा। तो अभी चलते हैं सीधा राइड पे। तो Didn't even get